बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक छोटा सा VIP सेट दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस है, छोटा लाट है अल्हम्दुलिल्लाह। ये टोटली कितने पीस हैं, इनकी एज, उम्र, वेट, वज़न क्या है और इस लाट में प्रेगनेंट कितने बकरियां हैं, बकरे कितने हैं, बकरियां कितनी हैं, कौन सी ये ब्रीड है अल्हम्दुलिल्लाह, ये पूरी डिटेल आप दोस्तों को इसी वीडियो में मिलेगी। मेरे दोस्तों, वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बासूरत आप दोस्तों की मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे दोस्तों, ये टोटली 20 पीस हैं जिसमें एक अदद ब्रीडर है, 19 अदद फीमेल। छोटा सा सेट है मेरे दोस्तों। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर भी आपको दिखाऊंगा, बाकमाल लाजवाब अल्हम्दुलिल्लाह। और ऐब नुको से पाक बेदाग जानवर, पाकिस्तान की मजबूत तरीन नस्ल की बकरियां इन्हें कहा जाता है कि ये सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास बर्दाश्त करती हैं और जिस जगह पे भी आप रखना चाहें वहाँ पे पलेंगी और जैसा चारा आप दोस्त डालना चाहोगे ये वो खाएंगी मेरे दोस्तों। और इनकी उम्र मेरे दोस्तों साल है और इसमें बीच में कुछ बकरियां 2 दांत भी हैं, 1 साल की भी हैं, 13 महीने की भी हैं और पता है आपको कि 14 साढ़े 14 माह में ये बकरियां जो हैं वो 2 दांत होती हैं मेरे दोस्तों। इसमें साल वाली भी हैं, 13 महीने वाली भी हैं, 14 महीने वाली भी हैं और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह 15 बकरियां इस वक्त क्रॉस हो चुकी है। और एक साथ मैं ब्रीडर भी आप दोस्तों को दे रहा हूँ, गुलाबी वाइट में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही उम्दा लाजवाब चीज़। और ये देखिए माशाल्लाह टॉप क्लास में एक से बढ़कर एक बकरी होगी मेरे दोस्तों। ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता के देखना भी सवाब मेरे दोस्तों। जिस घर में भेड़ बकरी हो उस घर में कभी गुर्बत नहीं होगी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों। सुन्नत वाला काम है, नफ़ा बख्श बिजनेस है और मुनाफा बख्श कारोबार है। जिस भाई को ये छोटा सा सेट चाहिए, 19 अदद बकरियां और एक ब्रीडर, 19 बकरियों में से इस वक्त 15 बकरियां क्रॉस हो चुकी हैं जिन्हें कोई 15-15, 20-20 दिन या एक महीना हुआ है। और ये देखिए आपके सामने माशाल्लाह लाजवाब है, हर ऐब नुको से पाक है। और इस लाट में गुलाबी अबलग और अल्हम्दुलिल्लाह शेरा प्रिंट, मख चीनी और बाकमाल लाजवाब है। ये देखिए ब्रीडर है मेरे दोस्तों। ऐसा ब्रीडर आप अकेला किसी जगह से पूछो कम पे 40,000 में मिलेगा, 40 से कम नहीं मिलेगा। इसकी उम्र मेरे दोस्तों 1 साल है और लाजवाब बगैर चिंगू में गंजा बकरा, मोना बकरा है मेरे दोस्तों। जिस भाई को पूरा सेट चाहिए 18,000 के हिसाब से ज़बरदस्त ऑफर है मेरे दोस्तों आप दोस्तों के लिए। लाइव में वज़न 35 से 40 kg और अल्हम्दुलिल्लाह 40 kg से भी भारी भारी बकरियाँ। प्राइस मैंने आपको बताई है इंतहाई मुनासिब दाम। जिस भाई को चाहिए कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। मैं आपको बता रहा हूँ कि खुशखबरी है कि कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। जिस भाई को पूरा सेट अल्हम्दुलिल्लाह चाहिए आप सिर्फ ऑर्डर करें, घर बैठे जानवर मंगवाएं मुनासिब दाम में, सस्ते दामों में मेरे दोस्तों। चीज़ आपकी सोच से अच्छी होगी अल्हम्दुलिल्लाह और प्राइस आपकी सोच से कम है। जिस भाई को पूरा सेट चाहिए 18,000 के हिसाब से अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी बड़ी बकरियां इस वक्त बमा ब्रीडर आपको पूरा सेट मिल रहा है। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, इन नंबरों पे आप रब्ता करें, इंशाल्लाह अच्छे जानवर ख़रीदारी करें मुनासिब दामों में तो आप नादर ब्रोचकोट फार्म का विज़िट करें। लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी का न्यू डिफेंस व्यू नादर ब्रोचकोट फार्म है। अल्हम्दुलिल्लाह इस फार्म पे आपको इज़्ज़त, रेस्पॉन्स, हर तरह की सहूलत मैसर होगी और हर नस्ल से आरास्ता है नादर ब्रोचकोट फार्म। रेज़ के हलाल में से चाहे इसमें ये जो गोट्स हैं या आपको शीप चाहिए, इसमें मेल चाहिए, फीमेल चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर आप दोस्तों को मिलेगा इंतहाई मुनासिब से दाम में। और ये आपके सामने ताज़ा तरीन मनाजर दिखाए जा रहे हैं नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मियारी सस्ते जानवर ख़रीदना चाहते हो तो आप इन 2 नंबरों पर रब्ता करें। ये मेरे पर्सनल नंबर हैं, ये दोनों मेरे व्हाट्सअप नंबर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने मेरे दोस्त अब आप दूसरी कंट्री में रह रहे हैं या पाकिस्तान में रह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों इस काम को आप अपने नफ़ा बख्श बिजनेस है और मुनाफा बख्श कारोबार है। पूरा सेट आप दोस्तों को चाहिए
इंतहाई मुनासिब दाम मैंने आप तक शेयर की है। तो मैं उम्मीद रखता हूँ आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो दिल खोल के वीडियो को लाइक करें, आप देखें, दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। इस वक्त ये देखिए माशाल्लाह, चला यार आगे जाने दे। और ये देखिए मेरे दोस्तों, हर ऐब नुगों से पाक है माशाल्लाह, लाजवाब। और ये देखिए माशाल्लाह, इसी तरह मेरे पास लाटें होती हैं। मैं आपको थोड़ा ताज़ा तरीन मनाजर दिखा देता हूँ अपने फार्म की। ये मुंदरे, और मैं आपको मेरे बैक तरफ मुंदरे का लाट आ रहा है, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा इंशाल्लाह। आपको मुंदरी शीप चाहिए, आपको गोट्स चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल से आरास्ता है नादर भोजकर फार्म। ये मेरे बाड़े जो इस वक्त आप देख रहे हैं खाली पड़े हुए हैं, वजह ये कि जानवर सारे चराई पे हैं इस वक्त। और जिस तरह के ये आ रहे हैं आपके सामने, ये मुंदरे हैं सारे के सारे। और ये देखिए मेरे दोस्तों, अच्छे मियारी सस्ते जानवर ख़रीदारी करनी है तो नादर भोजकोट फार्म पे आप कांटेक्ट करें, रब्ता करें इंशाल्लाह। ये मेरे दोस्तों फीमेल गोट्स जो मैंने आपको 20 जो दाने दिखाए हैं, 18,000 प्राइस बताइए। उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो दिल खोल के वीडियो को लाइक और शेयर करें। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए मेरे दोस्तों, इसी तरह मेरे पास लाटे हैं। इस वक्त मैं आप दोस्तों से चाहूँगा इंशाल्लाह ज़िंदगी बा फाज़िल खुदा तो जाल अगली वीडियो में आप दोस्तों के साथ होऊंगा। इस वक्त दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफिज़। नादर भोजकोट फार्म।